નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનો તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ છની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે તો આજે આપણે આ વિડીયોમાં ધોરણ છની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે જેમાં આપણે જોઈશું હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ત્રણ સમજદાર નહીં તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જે નવી સ્વાધ્યાન પોથી આવેલી છે તેમનું પોસ્ટર અહીં દર્શાવેલું છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો હવે આપણે ભાગ પ્રમાણે સ્વાધ્યાન પોથી આવશે અહીં તમને બીજો ભાગ દર્શાવેલ છે જેમાં દરેક વિષયમાં એક બે ચેપ્ટર આવશે તેવી રીતના ત્રીજો ભાગ આવશે અને ચોથો ભાગ પણ આવશે તો આ સંપૂર્ણ સોલ્યુશનની પીડીએફની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો ચાલો શરૂઆત કરીએ ધોરણ છના નવી સ્વાધ્યાન પોથીના ભાગ નંબર બે ના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ત્રણ સમજદાર નહીં તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન અહીં તમને સારાંશ આપેલો છે જે તમે અહીં સારાંશને જોઈ શકો છો આપણે શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર એક સહી વિકલ્પ ચોરસ બોક્સ મેં ચૂન કર મેં ખરાકા નિશાન કીજીએ નંબર એક નન્હી બિચ્છુ કો બચાતી થી તબ બિચ્છુ ક્યાં કરતા થા तो डंक मारता था नंबर बे भलाई करना मेरा स्वभाव है ऐसा किसने कहा नन्ही ने नंबर तीन बिच्छू का स्वभाव कैसा था डंक मारना नंबर चार हमें दूसरों के साथ कैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए बुरा प्रश्न नंबर बे वाक्यों को पढ़िए और उन्हें कहानी के घटनाक्रम के अनुसार लिखिए तो जो ये पहलू वाक्य नन्ही ने बिच्छू को दल, दल में निकाला बिजू लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया नंबर त्रो अब मैं इस गंदे स्वभाव वाले बिच्छू को नहीं बचाऊंगी नंबर चार माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी। नंबर पाँच नन्ही ने बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया प्रश्न नंबर त्रोण अ प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बिच्छू को क्यों पछतावा हुआ बिच्छू को पछतावा हुआ क्योंकि दो बार जीवनदान देने वाली बत्त को डंक मारने चला था नंबर बी बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही ने क्यों नन्ही को क्या बताया तो बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से कहा कि बिच्छू अपनी आदत का गुलाम है उसे चाहे कितनी बार बचाया जाए वह बार बार डंक मारता रहेगा नंबर त्राण नन्ही ने बिच्छू को क्यों बचाया तो बिच्छू दल दल में फंस गया था उसने नन्ही से प्रार्थना की बहन मुझे बचा लो नन्ही को बिच्छू पर दया आ गई इसीलिए नन्ही ने बिच्छू को बाहर निकाल कर बचाया नंबर चार नन्ही ने क्या निश्चय किया तो नन्ही ने यह निश्चय किया कि वह मुसीबत में पेड़ को हमेशा बचाती रहेगी प्रश्न त्र ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बिच्छू का स्वभाव आपको कैसा लगा क्यों तो बिच्छू का स्वभाव मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया क्योंकि नन्ही ने जब बिच्छू की मदद की तो उसने उसे डंक मार दिया नंबर बी यदि आप नन्ही की जगह होते तो क्या करते डंक मारना बिच्छू की आदत है जिस जिसने उसके साथ भलाई की उसे भी वह डंक मारता है नन्हे स्वभाव की अच्छी है वह समझदार और उदार है उसने बिच्छू की बुरी आदत छोड़ाने का संकल्प किया है वह बिच्छू के बारे बुरे व्यवहार को भूलकर उसके साथ भलाई करती है आखिर बिच्छू शर्मिदा होकर अपनी बुरी आदत छोड़ देता है नन्हे की जगह में होता तो मैं भी उसके साथ नन्हे की तरह बर्ताव करता बुरे व्यक्ति को सुधारने के लिए यह सबसे उत्तम मार्ग है नंबर तीन यदि बिच्छू की जगह आप होते तो नन्ही के साथ कैसा बर्ताव करते सोच कर लिखिए तो यदि बिच्छू की जगह पर मैं होता तो लोगों को डंक मारने की बजाय

ત્રિશૂલ ત્રિકોણ ત્રિમુખ શ્ર તો શ્રમ શ્રીમાન શ્રદ્ધા ધ્ર તો યુદ્ધ બુદ્ધ પ્રસિદ્ધ દ રાજગદી ઉદ્દેશ तदन प्रश्न चार ब निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए तो जो ये नंबर एक उठाकर बतख दलदल नदी पर्वत प्रसन्न भलाई समझदार और लापरवाही प्रश्न पांच निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़िए तो अँ जो तो परिच्छेद आपेलो है जो तेरे ध्यानपूर्वक वाँचवा है प्रश्न छ उपरयुक्त परिच्छेद के आधार पर उचित शब्द चुनकर चौरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर शरीर मन और आत्मा को एक साथ कौन जोड़ता है योग बे, योग नंबर आवश्यक है क्योंकि शरीर को फिट रहता है नंबर नियमित योग अभ्यास करने से शरीर में रक्त प्रवाह बढ़ता है नंबर चार मनुष्य का खाल जग्ञा मन ही अच्छी तरह से ध्यान केंद्रित करने में सहायता कर सकता है स्वस्थ नंबर पाँच इस परिच्छेद में तंदुरस्त शब्द का समानार्थी शब्द है स्वस्थ नंबर छः आलसी शब्द का विलोम शब्द है उद्यमी नंबर सात इस परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए योग का महत्व प्रश्न नंबर सात इकाई में से पांच संज्ञा शब्द ढूंढिए और उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक नन ही एक बतक का नाम था स्थान मुंबई में देखने लायक कई स्थान है मुसीबत मैंने मुसीबत में पेड़ मित्र की सहायता की नंबर चार पानी पानी का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए नंबर पाँच आदत सुबह जल्दी उठना अच्छी आदत है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित तो वाक्यों को विराम चिन्ह लगाकर फिर से लिखिए चाहिए चाचा जी अल्प विराम आप चित्रकार कैसे बन गए प्रश्न चिन्ह बीजू वाक्य नन्ही ने बिच्छू को दल दल में फंसा हुआ देखा पूर्ण विराम नंबर तरन नन्ही ने क्या निश्चय किया प्रश्ना चिन्ह नंबर चार माँ अल्प विराम में उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी अल्प विराम नंबर पांच नन्ही ने बिच्छू को क्यों बचाया चिन्ह प्रश्न नंबर नौ चित्र देखकर बताइए कि इसके बाद क्या क्या हुआ होगा तो इस चित्र में दो कारों और एक मोटरसाइकिल में हुई टक्कर दिखाई गई है पास ही सड़क पर एम्बुलेंस एक सौ आठ खड़ी है दुर्घटना में घायल लोगों को एम्बुलेंस द्वारा अस्पताल पहुंचाया होगा कार में लगे आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड को बुलाया होगा पुलिस भी तुरंत आई गई होगी उसने दुर्घटना संबंधी आगे की कार्यवाही की होगी प्रश्न नंबर नौ निम्नलिखित वाक्यों को सही क्रम में रखकर कहानी लिखिए तो अमने वाक्य अपेला है साचा क्रम में ते लखवाइए तालाब के किनारे जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था तालाब में एक मगर रहता था दोनों में मित्रता हुई बंदर हर रोज मगर को जामुन खिलाता था मगर अपनी पत्नी के लिए जामुन ले जाता था मगर की पत्नी को बंदर का कलेजा खाने की इच्छा हुई एक दिन मगर बंदर को अपने घर आने का न्योता देकर अपने साथ ले चला। बंदर ने कहा में पेड़ पर सुखाकर आया हूँ चलो उसे लेकर वापस आते हैं किनारे पर पहुंचते ही बंदर पेड़ पर चढ़ गया चतुराई से बंदर ने अपनी जान बचाई प्रश्न नंबर अग्न उचित विकल्प चुनकर रिक्त स्थान भरिए नंबर एक दाल में खाल जगह काला है कुछ नंबर बे ये अपनी बातें खाल जगह ही करते रहते हैं अपने आप नंबर नन्ही को खाल जगह पर दया आई उसके नंबर चार भलाई करना खल जगह स्वभाव है उसका नंबर पाँच खाली जगह हर रोज पाठशाला जाते हैं हम प्रश्न नंबर बार निम्नलिखित शब्दों को समानार्थी शब्द देखकर वाक्य प्रयोग कीजिए नंबर एक स्वभाव तो आदत यह मेरा स्वभाव है नंबर बे राह पंथ वह राह बड़ी कठिन है नंबर त्रन प्रसन्न खुश हम आपस से मिलकर बहुत खुश है नंबर चार निर्दोष बेकसूर तो उस निर्दोष को सजा मिली नंबर पाँच सहसा एकाएक सहसा ही उनके मन में विचार आया प्रश्न नंबर तेरह मुहावरों के सही अर्थ देखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक जीवन दान देना मरने से बचा लेना नया जीवन देना डॉक्टर मरीजों को जीवन दान देता है नंबर बे मन डोलना विचार बदलना डॉक्टर ने मन किया था मना किया था फिर भी मिठाई देखकर मेरा मन डोल गया नंबर त्रन थिरकने लगना खुशी से नाचना संगीत सुनते सुनते लोग थिरकने लगे नंबर चार अनसुनी करना ध्यान न देना माँ की बात अनसुनी करके तुमने अच्छा नहीं किया પ્રશ્ન નંબર ચૌદ નીચે દીએ ગઈએ ચિત્રકો દેકર કહાની લખી તો અહીં જે ચિત્રો આપેલા છે તે પરથી આપણે કહાની લખવાની છે જે કહાની તમને લખીને બતાવેલી છે બંદર ઓર મગર અથવા બંદર કી ચતુ રાય જે તમે અહીં વાર્તા જોઈ શકો છો તે આ રીતના તમારે વાર્તા લખવાની રહેશે તમે તમારી નોટબુકની અંદર પણ સારા અને સુંદર અક્ષરે લખી શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સવાલ ધ્યાન આવી ચૂકી છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે ને આ વિડીયોની પીડીએફની લિંક તમે નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાંથી તમને મળી જશે તો તેમનો પણ તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો